हेलो एंड वेलकम, आपका स्वागत है यूआर टेक बफ यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप अपने फ़ोन के अंदर जो भी आपका कीपैड है उसको यूज़ करते हैं और यहाँ पर कोई भी मैसेज वगैरह टाइप करते हैं तो आपको इस तरीके की वाइब्रेशन की आवाज़ आती होगी। तो दोस्तों मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि ये जो कीपैड पे वाइब्रेशन की आवाज़ आती है इसको कैसे डिसेबल किया जाता है या इसको कैसे आप टर्न ऑफ कर सकते हैं। तो अगर आप कोई भी एप्लीकेशन यूज़ करते हैं जैसे कि व्हाट्सएप, फेसबुक मैसेंजर या सिंपल एसएमएस करते हैं तो आपको इस तरीके की वाइब्रेशन की आवाज़ आती होगी। तो मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे डिसेबल और टर्न ऑफ करना है। अगर आप जानना चाहते हैं कि इसको कैसे करना है तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे करते हैं। तो आपने सबसे पहले क्या करना है, आपको ये जो सेटिंग्स का आइकन दिखाई दे रहा है आपने इस पर टैप करके सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स पे आने के बाद आपने नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एडिशनल सेटिंग्स, उस पर टैप करके इसको खोल लेंगे। एडिशनल सेटिंग्स पे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा लैंग्वेजेस एंड इनपुट, तो इसको ओपन कर लेंगे। तो इसको ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा करंट कीबोर्ड, आपने उस पर टैप करना है। तो यहाँ पर टैप करने से आपको पता लगता है कि आप कौन सा कीबोर्ड यूज़ कर रहे हैं। तो आपके फ़ोन में अलग अलग कीबोर्ड्स की ऑप्शंस इनेबल्ड होंगी, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जी बोर्ड दिया है सबसे पहले, उसके बाद दिया है इंग्लिश एंड इंडिक लैंग्वेजेस और थर्ड है स्विफ्ट की कीबोर्ड। तो आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन में जो है स्विफ्ट की कीबोर्ड सिलेक्टेड है, ये ब्लू में दिखाई दे रहा है और इसके आगे एक एरो बना हुआ है। इससे आपको पता लग जाएगा कि आपके फ़ोन में कौन सा कीबोर्ड सिलेक्टेड है। हम उसी कीबोर्ड की सेटिंग्स में जा करके उसकी वाइब्रेशन को ऑफ करेंगे। तो मेरे केस में स्विफ्ट की कीबोर्ड है तो मैं आपको इसकी वाइब्रेशन टर्न ऑफ करना दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं जीबोर्ड का भी दिखाऊंगा। तो सबसे पहले देख लेते हैं स्विफ्ट की कीबोर्ड की वाइब्रेशन को कैसे डिसेबल करना है। तो मैं बैक का बटन दबाता हूँ और आप इसी सेटिंग्स में नीचे देखेंगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन एक दिखाई देगा स्विफ्ट की कीबोर्ड, हम इस पर टैप कर देंगे। इस पर टैप करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा टाइपिंग, इसको हम टैप करके ओपन कर लेंगे और उसके बाद हम आ जाएंगे साउंड एंड वाइब्रेशन में। तो जैसे आप यहाँ पे आ जाएंगे यहाँ पे आपको इस तरीके की ऑप्शन दिखाई देगी। यहाँ पे एक ऑप्शन है की प्रेस वाइब्रेशन और ये इनेबल हो रखा है, तो हम इसको टैप करके हम डिसेबल कर देंगे। तो इसके अलावा अगर आपको नीचे वाली एक ऑप्शन दिखाई दे रही है यूज़ द एंड्रॉयड डिफ़ॉल्ट वाइब्रेशन, अगर ये आपके केस में इनेबल्ड है तो आप इसको भी डिसेबल कर देंगे, यानी कि हमने इन दोनों ऑप्शंस को डिसेबल रखना है। इसको डिसेबल करने के बाद हम बैक आ जाएंगे और आप अगर अब अपना कीबोर्ड ओपन करके देखेंगे तो उसमें वाइब्रेशन बंद हो चुकी होगी। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अब मैं यहाँ पे कुछ टाइप करता हूँ तो आप देख सकते हैं अब कोई भी वाइब्रेशन की आवाज़ नहीं आ रही है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपकी करंट कीबोर्ड की ऑप्शन में जी बोर्ड सेलेक्टेड है तो जी बोर्ड को कैसे आप वाइब्रेशन उसकी डिसेबल कर सकते हैं। उसके लिए आपने क्या करना है, इसी सेटिंग्स में आपको जी बोर्ड का ऑप्शन एक दिखाई देगा, आप उस पर टैप कर देंगे और उसके बाद यहाँ पे प्रेफरेंसेस का ऑप्शन दिखाई देगा, उसको ओपन कर लेंगे और उसके बाद अगर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा वाइब्रेट ऑन की प्रेस, ये इनेबल होगा पहले से ही, तो इसको हम टैप करके यहाँ से डिसेबल कर देंगे। तो इसको सिर्फ डिसेबल करने से क्या होगा, जो आपका कीबोर्ड है उसकी जो वाइब्रेशन है कीपैड की वो डिसेबल हो जाएगी। तो मैं बैक एरो दबा देता हूँ। तो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपके केस में करंट कीबोर्ड में बीच वाला सिलेक्टेड है इंग्लिश एंड इंडिक लैंग्वेजेस वाला कीबोर्ड, तो उसकी ऑप्शन भी यहाँ पर दी गई है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे गूगल इंडिक कीबोर्ड लिखा हुआ है, आप उसको अगर टैप करके ओपन करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाती हैं। यहाँ पे एक कीबोर्ड की ऑप्शन दी गई है, उस पर आप टैप करके इसको खोल लेंगे और यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा एक वाइब्रेट ऑन की प्रेस, ये इनेबल होगा, तो आप इसको टैप करके डिसेबल कर देंगे और इसको करने के बाद जो है आपके कीबोर्ड की जो वाइब्रेशन है वो डिसेबल हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी कीबोर्ड की और कीपैड की जो भी वाइब्रेशन वगैरह होती है, साउंड होती है, उसको डिसेबल कर सकते हैं। तो मैंने आपको 3 कीबोर्ड्स का तरीका बता दिया है कि उनकी वाइब्रेशंस को कैसे टर्न ऑफ किया जाता है। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगा है तो इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही इसको शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और फैमिली के साथ। कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट भी कर सकते हैं। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर आपको मोबाइल से रिलेटेड अलग अलग ट्यूटोरियल्स मिलते रहते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद उसके साइड में जो बेल का आइकन दिखाई देता है उसको भी दबा दीजिएगा। इससे फ़ायदा ये होगा कि जब भी मेरा कोई नया वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। और इसके अलावा आप फॉलो कर सकते हैं यूआर टेक बफ को फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे। मैं मिलूंगा आपको अपनी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।